हाय दोस्तों, जैसे कि हम लोग अभी तिलौथू में हैं और यहाँ पर आए हैं। यहाँ बहुत अच्छा गार्डन बना हुआ है और हम लोग वॉकिंग पे आए हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ बहुत अच्छा सीन है, सीन सुनहरी है और सूरज भगवान को प्रणाम। मेरा पहला किरण है और बहुत अच्छा फीलिंग हो रहा है। बस हो गया।